अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है अली रजा और आप देख रहे हैं ए टेक्निकल ट्रिक्स। आज अक्सर दोस्तों आपने फनी वीडियोस बनाने वालों की वीडियोस के अंदर कुछ फनी साउंड्स देखे होंगे जिनसे जिनकी मदद से उनकी वीडियो और भी ज्यादा फनी लगती है। दोस्तों आप भी इस तरह के फनी साउंड डाउनलोड कर सकते हैं बिना कॉपीराइट क्लेम, बिना कॉपीराइट के। तो दोस्तों अक्सर लोग क्या करते हैं, कहीं से भी साउंड फनी साउंड डाउनलोड कर लेते हैं और अपनी वीडियो में एडिट कर देते हैं जिनसे उन्हें क्लेम आ जाता है। तो दोस्तों आपने ऐसा कोई भी काम नहीं करना, आपने वीडियो को एंड तक वॉच करना है जिससे आपको ये पता लग जाएगा कि वो फनी साउंड किस तरह से आप डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी वीडियो में लगा सकते हैं बिना कॉपीराइट क्लेम आए। तो दोस्तों आपने एक काम और भी करना है, पहले मेरी वीडियो को लाइक करना है, फिर शेयर करना है और फिर सब्सक्राइब कर लेना है और बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। दोस्तों आपने इस तरह के फनी साउंड को भी मेरे बैकग्राउंड चल रहा है, आपने अक्सर वीडियो में देखा होगा। दोस्तों इस तरह आप भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलते हैं मोबाइल स्क्रीन की तरफ। तो दोस्तों मैं आ गया हूँ मोबाइल स्क्रीन पर। आपने प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपने लिखना है कॉमेडी साउंड इफेक्ट। आप यहाँ पर सर्च कर लें कॉमेडी साउंड इफेक्ट। यहाँ पर नाइजीरिया कॉमेडी साउंड इफेक्ट आपके सामने एक ऐप आ जाएगा। आपने इसे इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल मैंने ऑलरेडी करके रखा है, आपने इसे इंस्टॉल कर लेना है। मैं यहाँ से इसे ओपन कर लेता हूँ। तो दोस्तों आपने जो भी साउंड अपनी वीडियो के अंदर लेना है अपनी पसंद का, यहाँ से आप उसे प्ले कर लें। ये देखें दोस्तों, मैं आपको प्ले करके दिखा देता हूँ। ये देखें दोस्तों, यहाँ पर आपको मुख्तलिफ किस्म के साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे जिसे आप अपनी वीडियोस में, अगर आप फनी वीडियोस बनाते हैं, चाहे आप जिस टॉपिक पे भी वीडियो बनाते हैं आपको जरूरत पड़े तो आप यहाँ से बआसानी यहाँ डाउनलोड कर सकते हैं। इससे आपको कोई कॉपीराइट क्लेम वगैरह कुछ भी नहीं आएगा। और इसे यहाँ से आप सिंपल प्ले करके डाउनलोड, जो लाल कलर का डाउनलोड लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ से आप आसानी के साथ डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ आपको बेशुमार साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे, आप इसे अपनी वीडियोस के अंदर इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को सब्सक्राइब करें और शेयर करें। अल्लाह हाफिज।